काली मिर्च चिकन बनाने के लिए 300 ग्राम चिकन लिया है, उसमें आधी कटोरी दही डाला है और इसमें डाला है 1 चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। इसको मिक्स कर और इसको मैरिनेशन के लिए 15 से 20 मिनट के लिए रख देते हैं। अब हम लेंगे 2 प्याज, लहसुन, अदरक, काली मिर्च और कसूरी मेथी। अब प्याज को काट लेंगे और लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लेंगे। हम कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें तेल डालेंगे और 1 चम्मच बटर डालेंगे और उसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को हम जब तक ट्रांसपेरेंट ना हो जाए तब तक इसको चलाएंगे। यहाँ पर प्याज ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे और इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। अब इसको मिक्स करके 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में हम इसको चलाते भी रहेंगे और चेक करेंगे कि ये पका या नहीं। अब यहाँ पर चिकन पूरा तरह पक चुका है, जैसा कि आप देख रहे हैं। चिकन पक गया है इसी तरह। और अब ये यहाँ पर मैं डालूँगी कसूरी मेथी, काली मिर्च और इसको मिक्स करूँगी। और ये हमारा बनके तैयार हो गया है काली मिर्च चिकन। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।